Hey guys, what's up? Are you watching my channel यूपी ब्रदर? सो गाइस, आज की वीडियो इंटरेस्टिंग होने वाली बिकॉज आज मैं आपको बताऊंगा कि किसी ट्रेन की एग्जैक्ट लोकेशन कैसे पता करें और उसे कैसे यूज़ करें। तो सबसे पहले हमें जाना होगा प्ले स्टोर पे। सो चलते हैं और आपको यहाँ आके सर्च करना पड़ेगा वेयर इज़ माई ट्रेन। सो आपको यहाँ पहले ही दिख जाएगा वेयर इज़ माई ट्रेन। सो आपको मैंने पहले से इंस्टॉल किया है तो मैं इसे डायरेक्ट ओपन करता हूँ। सो आपको यहाँ पर डालना होगा कि आप किसी फ्रॉम स्टेशन टू किस स्टेशन को आप जाना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे वाराणसी डालता हूँ क्योंकि मैं वाराणसी से बिलोंग करता हूँ। वाराणसी जंक्शन एंड यहाँ लखनऊ ट्राई करते हैं, नहीं कानपुर सेंट्रल ट्राई करते हैं। फाइंड ट्रेन। तो यहाँ पे स्वतंत्रता सेनानी एक्सप्रेस, चौरा चौरी वरुणा एक्सप्रेस अवेलेबल है जाने के लिए नीलांचल। सो हम वरुणा एक्सप्रेस पे ट्राई करते हैं 2427। सो आपको यहाँ स्पॉट ट्रेन पे अगर आपको कोई ट्रेन का नंबर पता है तो आप यहाँ के सर्च कर सकते हैं। सो मैं इसे यहाँ पे डाल देता हूँ 24227। सो आप देख सकते हैं ये ट्रेन अभी यहाँ से चली नहीं है वाराणसी जंक्शन से। सो अब मैं आपको कुछ और बताता हूँ। ये स्पॉट्स है, ये पीएनआर, यहाँ पे आप अपना पीएनआर नंबर डाल के अपनी सीट पता कर सकते हैं। सो यहाँ पे सीट दी हुई है, यहाँ पे आप पता कर सकते हो कि यहाँ पे सीट अवेलेबल है कि नहीं। आपको स्लीपर चाहिए, जनरल चाहिए। सो फाइंड सीट अवेलेबिलिटी। यहाँ से आप अपनी ऑनलाइन बुकिंग कर सकते हो। सो मुझे नहीं करनी तो मैं बैक करता हूँ। सो गाइज यहाँ पे आपको अपनी एसेसरीज मिल जाएगी। आप यहाँ पे अपना टिकट बुक करके शेयर भी कर सकते हैं। कुछ सेटिंग्स दी हुई है, लैंग्वेज आप जो अपना करना चाहो। यहाँ पे अपने किसी फ्रेंड को बुला भी सकते हो आप। सो आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, टिल द बेल आइकन, प्लीज़ लाइक एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। गुड बाय।